तू तो मेरे से ज्यादा गंदा है भाई। पुराना हो गया। तुम कौन से नए हो? पुराना हो गया। क्या क्या हो गया? मुंह पे छींक आई साड़ी मेरे। हेलीकॉप्टर के ड्राइवर लग रहे हो वैसे भी। तो क्या कर रहा है? मुंह पे छींक आई मेरे। देखो भी दे रहे क्या? क्या कर रहे तुम? पागल तो नहीं हो? सॉरी भाई। तुम्हारे छींक करके तो चार पागल। अरे जाओ। पागल है तुम? बात सुनो, हम यार कहाँ से आए हो? बलूचिस्तान से। बलूचिस्तान में लोगों को छींके नहीं आती क्या? भाई कमीज नहीं है तेरे को? कमीज पहनी है। कमीज तो पहनी हुई है, प्यार से छींकना। भाई हट जा, हट जा, हट जा। अबे भाई वायरस लग जाएगा इसको। क्या हो गया यार? वायरस लग जाएगा इसको। वायरस तो लग चुका, तुम जो लेके घूम रहे हो। और इससे ज्यादा क्या वायरस लगेगा? सॉरी भाई। ड्रामा आ रहा है पता है। अरे कहाँ से ड्रामा आ रहा है? सॉरी भाई। अच्छा भाई भाई एक जगह में कैमरा लगा लो मेरे को यार। बॉडी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, बॉडी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं भाई। क्या भाई रिकॉर्ड? क्या नदी भाई, नदी भाई जाऊंगा तेरे लिए। डॉक्टर ने कहा कचरा देख के छींक आएगी। देखना कचरा में आ रहा हूँ। इधर आओ। ये ऐसा रिकॉर्ड। रोड है भाई, इधर आ जा। अच्छा भाई क्या हो गया? ये क्या किया तुम? यार ये तुम अल्लाह माफ करे बलगम वाला है। तो बलगम वाला है तो ये क्या किया तूने? मुंह के ऊपर थूकेगा तू? यार थूका नहीं है भाई, डॉक्टर ने कहा है गंदी जगह पे थूका करो जाके। आराम कर लो भाई। मेरा दिमाग वैसे घुमा, बता दूं मैं। दिमाग मेरा भी घुमा। मेरा घुमा बता दूं मैं पहले से। तुम डिस्टेंस हो। वो क्या? चलो यार एक सेकंड वो देखो। क्या किए? क्या आपको क्या हो गया? ये सॉरी। अच्छा भाई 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 रिकॉर्डिंग कर रहे वो देखो कैमरा लगा। नहीं बात भाई वो कैमरा नहीं भाई अब कैमरा। मजाक कर रहे हैं। वो देखिए कैमरा लगा सामने, देख रहे हैं? देख रहे हैं? ये जरा हट एक वो लगाओ। छोड़ दिया है तुम्हारे को बनाया हम पागल। दिला दो।